अगर आपको खांसी की वजह से रात भर नींद नहीं आती है, पुरानी खांसी ने परेशान कर रखा है और ठसके वाली खांसी बहुत ज्यादा हो रही है या एलर्जी वाली खांसी की प्रॉब्लम है, तो इस नुस्खे से किसी भी तरह की खांसी सिर्फ 15 दिन में जड़ से खत्म हो सकती है। इसके लिए आपको करना क्या है, 1 चम्मच शहद लीजिए और उसमें आधा चम्मच सेंधा नमक डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और इसको चाट कर खा लीजिए। अब इसके आधे घंटे बाद गर्म पानी में कॉफी पाउडर घोलकर पी लीजिए। ये चीज किसी भी तरह की खांसी को जड़ से खत्म करने में हेल्प करती है। लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेना।